तो आज का जो टॉपिक है वो हंसटूथ पैटर्न के बारे में है और इसके जो नाम है वो डॉगटूथ से लिए गए हैं। वैसे तो ये बहुत सारे कलर्स में आते हैं बट ब्लैक एंड वाइट मोस्टली देखे जाते हैं इस पैटर्न में। हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू प्रिया फैशन आर्ट स्टूडियो। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। तो चलिए सबसे पहले हम इसके लिए एक ग्रिड रेडी करेंगे और मैं आपको ये एग्जाम्पल पे पहले मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि हम इस पैटर्न को कैसे ड्रॉ करेंगे। तो हम यहाँ पे कॉलम बनाएंगे और मेक श्योर ये कॉलम आपके स्क्वायर होने चाहिए, रेक्टेंगल नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे जैसा कि आपने देखा कि पहले हमने फर्स्ट बॉक्स को कलर किया, उसके बाद एवरी अदर कॉलम को हम इसी तरीके से कलर करेंगे और बीच की लाइन को स्किप करेंगे। जैसा कि हमने पहले देखा कि हमने पहले स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ किया और अब हम हर लाइन के आउटसाइड में एक छोटी सी लाइन को ड्रॉ करेंगे। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि मैंने दो तरीके से आपको बताया कि आप कैसे इस पैटर्न को ड्रॉ कर सकते हैं। फर्स्ट तो ये है जिसमें आप लाइन को गाइडलाइन की तरह यूज़ करते हैं और सेकेंड में मैंने किसी और तरीके से बताया है।
यहाँ पे भी हम बॉक्स को इसी तरीके से कलर करेंगे। और चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आप यहाँ पे, क्योंकि अगर लाइंस बहुत सारे हो तो थोड़े से कन्फ्यूजन होता है। अभी यहाँ पे आपको बस कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको एम शेप को बस ड्रॉ करना है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं अपने स्कर्ट की तरफ। और मैंने यहाँ पे इसे फास्ट फॉरवर्ड रखा है, क्योंकि यहाँ पे जो इसके पैटर्न होंगे वो बहुत ही छोटे स्मॉल साइज के होंगे, जो कि बहुत अच्छे से क्लियर विजिबल नहीं होंगे। इस वजह से मैंने एग्जाम्पल पे पहले ही मैंने आपको क्लियर कर दिया।
अभी हम आगे इसे वार्म इफेक्ट देने के लिए पेंसिल यूज़ करेंगे। सो फ्रेंड्स, ट्यूटोरियल के रिगार्डिंग अगर आपके पास कोई भी सजेशंस एंड क्वेरीज हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और अगर आपको मेरे ट्यूटोरियल पसंद आते हैं तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, share to your friends, and if you are new then please subscribe to my channel and don't forget to press the notification bell icon जिससे कि मेरे हर आने वाले ट्यूटोरियल आप तक पहले पहुँचे। Till then, take care, bye bye, see you soon with the new tutorial. Thank you so much for watching.